एक तोता बहुत भूखा था। उसे खाने को कुछ नहीं मिल रहा था। एक दिन उड़ते उड़ते उसे एक चमकता हुआ पेड़ दिखा। वो था एक जादुई आम का पेड़। पेड़ बोला, अगर तुम दूसरों की मदद करोगे तो मैं तुम्हें मीठे आम दूंगा। तोते ने पेड़ के नीचे गिरे अंडों को वापस घोंसले में रखा। एक प्यासी गिलहरी को पानी दिलाया। तभी पेड़ ने खुश होकर मीठे आम बरसाए। अब तोते को रोज आम मिलते, क्योंकि वो रोज किसी न किसी की मदद करता था।